नमस्कार। ज्योति पवार किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू छोले की सब्जी, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है। तो आइए अब हम बनाना शुरू करते हैं। मैंने 1 कप छोले गुनगुने पानी में 4 से 5 घंटे भिगो के रख दिए थे। मैंने 2 मीडियम साइज के आलू लिए हैं, जो आलू और छोलों दोनों को 4 से 5 सीटी लेकर उबाल लेंगे। छोलों को मैंने उबाल लिया है और ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। आलू भी मैंने मैश कर लिए हैं। अब इनका हम छोंक लगा देंगे। गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हम डाल देंगे 3 बड़े चम्मच तेल। तेल गरम हो चुका है। तेल में हम डाल देंगे 2 चुटकी हींग पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा, 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, 2 बड़े चम्मच मिर्ची, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, 1 छोटी चम्मच सौंफ, आधी छोटी चम्मच खड़ा धनिया। थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ग्रेवी को हम अच्छे से पकने देंगे जब तक ये तेल छोड़ दे। मसाला अच्छे से पक चुका है। मसाले ने तेल भी छोड़ दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर हमने बाद में इसलिए डाला है ताकि छोले में खुशबू बहुत अच्छी आएगी और इसका स्वाद भी बहुत बढ़िया आएगा। अब इसमें हम डाल देंगे उबले हुए छोले, मैश किए हुए आलू और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। मैंने यहाँ पर 2 कप पानी डाला है। पानी की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। पानी डाल दिया है। अब इसको हम उबाल आने तक गैस पर पकने देंगे। सब्जी अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें 1 छोटा चम्मच छोला मसाला डाल देंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। छोला मसाला डालने से इसकी खुशबू बहुत बढ़िया आएगी और खाने में भी इसका टेस्ट बढ़िया आएगा। अब इसमें हम डाल देंगे हरा धनिया और गैस को बंद कर देंगे। छोले की सब्जी बनकर तैयार है। इसको आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो लीजिए, हमारे आलू और छोले की सब्जी बनकर तैयार है। आप देख सकते हो सब्जी कितनी बढ़िया बनी है और इसकी ग्रेवी भी बहुत बढ़िया आई है। अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।